मैं चंदू सोलंकी बोलता हूँ। देवी प्रसाद जी घर में है? वो तो घर पर नहीं है। क्या देवी प्रसाद घर में नहीं है? किधर है? अभी 10 मिनट पहले ही चल बसे। देवी प्रसाद जी घर में है? अरे देवा दैवी का प्रसाद मंदिर में मिलता है। कूतरे साला देख के नंबर डालकर। हेलो बाबूराव है? नहीं, दैवी प्रसाद है, बोल। मैं नहीं मानता।